And very good morning to all of you. Welcome back to my channel, The Shubham, and I hope you guys are doing absolutely fine. सो गाइज, जैसे कि आप सब जानते हैं कि फाइनली योग नगरी ऋषिकेश रेलवे स्टेशन स्टार्ट हो चुका है। वैसे तो बन के ये पहले ही तैयार हो गया था, बट ड्यू टू कोविड की वजह से ये स्टार्ट नहीं हो पाया, यहाँ से ट्रेनों का संचालन नहीं हो पाया। तो सोमवार को यहाँ पर से ट्रेनों का संचालन शुरू किया गया और जो पहली ट्रेन यहाँ से निकाली गई वो थी जब 04605 ऋषिकेश जम्मू तवी एक्सप्रेस, जिसमें से एक ही यात्री थे। उसको वो पहली ट्रेन को यहाँ से रवाना किया गया जम्मू तवी के लिए। उसके बाद प्रयागराज संगम एक्सप्रेस, उसको भी यहाँ से, वो दूसरी ट्रेन थी जिसको यहाँ से रवाना किया गया। 16 यात्रियों को लेके वो आई थी ट्रेन और फिर शाम को उसको रवाना किया गया यहाँ से। बात करते हैं ऋषिकेश रेलवे स्टेशन की, तो ऋषिकेश रेलवे स्टेशन को नया नाम दिया गया है जिसका नाम योग नगरी ऋषिकेश रेलवे स्टेशन रखा गया है। और इस स्टेशन को बनने में करीब 220 करोड़ की लागत से इस स्टेशन को बनाया गया है और बहुत ही सुंदर और भव्य स्टेशन आप कह सकते हैं कि उत्तराखंड साइड में जो सैलानी आते हैं उनके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण रखता है। पर्यटन जो आते हैं देखने के लिए, तो उसको देखते हुए इस स्टेशन को बनाया गया है पूरी तरह से। आप देख सकते हैं कि जैसे आप स्टेशन में कुछ फ़ोटोज़ देख रहा हूँ, यहाँ पर मैं आई हैं कुछ पिक्चर्स। तो अब जैसे आप देख सकते हैं कि जैसे आप स्टेशन के अंदर एंटर करेंगे, यानी कि प्लेटफॉर्म से बाहर आके जो लॉन वगैरह होता है वहाँ पर आप एंट्री करेंगे, तो आपको सबसे पहले यहाँ पर नंदी बैल दिखाई देंगे और उसके सामने महादेव शंकर जी की बहुत बड़ी प्रतिमा यहाँ पर बनाई गई है। बात करें अगर प्लेटफॉर्म की, तो यहाँ पर 3 प्लेटफॉर्म बनाए गए हैं और बाकी 2 कोच शंटिंग और वॉशिंग लाइन भी है, जिसमें ऑटोमेटिक कोच वॉशिंग का भी सिस्टम दिया गया है। और स्टेशन परिसर में आप जाते ही बहुत सारी आधुनिक सुविधाओं से स्टेशन को लैस किया गया है। एक प्राकृतिक वातावरण में बनाने के साथ साथ इस स्टेशन को कुछ ऐसा एनवायरनमेंट देने की कोशिश की गई है ताकि लोगों को यहाँ पर आकर शांति मिले। थोड़ा सा इस एरिया में आके पहले से आप देख सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा भव्य, कुछ पिक्चर्स में अच्छा बनाया, बहुत ज़्यादा अच्छा, बहुत ही बढ़िया स्टेशन इसको बनाया गया है यहाँ पर। तो सोमवार को इस स्टेशन का इनॉग्रल किया गया। यहाँ से पहली ट्रेन रवाना की गई जिसका नंबर था 04605 और माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर श्री रमेश पोखरियाल निशंक द्वारा वर्चुअल फ्लैग ऑफ किया गया है यहाँ से इस ट्रेन को। इस स्टेशन से और भी कई योजना निकली, जिसमें कर्ण ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना, चारधाम यात्रा जो कि है उसका महत्वपूर्ण एक प्रोजेक्ट चल रहा है जिसको आने वाली 3 से 4 साल में पूरा कर लिया जाएगा, जिसकी लंबाई लगभग 125 किलोमीटर होगी। और पहला स्टेशन जो होगा कर्णप्रयाग परियोजना होगा, कर्णप्रयाग होगा। और इस रूट पर जो हरिद्वार से ऋषिकेश का जो रूट है उस पर स्पीड भी बढ़ाई है। अब ट्रेन इस रूट पर 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकेगी, जो कि पहली स्पीड थी 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा थी। उस स्पीड को बढ़ाया गया है यहाँ पर। इसके साथ साथ और भी कई सारी सुविधाएं हैं जिनसे इस स्टेशन को लैस किया गया है। बाकी अगर देखने की बात करें तो बहुत सुंदर लग रहा है देखने में। फ़ोटोज़ में अब जब आप वर्चुअली लाइव जाके देखेंगे स्टेशन को, वहाँ पर जाएंगे तो और भी ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा और भी ज़्यादा मज़ा आएगा वहाँ पर। और लिफ्ट और 2 एक्सलेटर की फैसिलिटी आपको दी गई है यहाँ पर। उसके साथ साथ प्लेटफॉर्म 3 पर जाने के लिए आपको अंडरग्राउंड से होकर जाना पड़ेगा। फुटओवर ब्रिज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट अंडरग्राउंड में भी आप जैसे आनंद विहार टर्मिनल पर है उस तरह का एक रास्ता दिया गया है। प्लस जो इस स्टेशन को जो दिमाग में रख के जो जिस तरह हिसाब से बनाया गया है उसको सबसे पहले एक एनवायरनमेंट फ्री को ध्यान में देकर स्टेशन को बनाया गया है बहुत। और पार्किंग, बाइक पार्किंग, कार पार्किंग की फैसिलिटीज़ भी दी गई है यहाँ पर। स्पेसिफिक मुझे जो अच्छा लगा यहाँ पर कि काफ़ी बड़ा एरिया में स्टेशन को बनाया गया है। अगर फ्यूचर में कुछ अगर प्लेटफॉर्म एक्सटेंड होता है, स्टेशन को और एक्सटेंशन किया जाता है प्लेटफॉर्म्स का, तो काफ़ी जगह है यहाँ पर कि कोई प्रॉब्लम ना हो स्टेशन को एक्सटेंड करने में या कुछ सुविधाओं को बढ़ाने में और स्टेशन का विस्तार डेवलपमेंट और ज़्यादा करने में आने वाले टाइम में। सो येस, दिस इज वॉज द अपडेट अबाउट। एंड येस, वन मोर थिंग कि कुछ ट्रेनों का एक्सटेंशन भी यहाँ पर किया गया है और स्पेसिफिक उनमें जो हरिद्वार तक ट्रेन आती थी उनको ऋषिकेश तक बढ़ाया जा रहा है और कुछ देहरादून से भी 1-2 ट्रेनों को हटाकर यहाँ पर डाला जा रहा है। तो उन ट्रेनों की लिस्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा कि कौन कौन सी है और टाइमिंग भी बताऊँगा कि कहाँ से कहाँ तक वो कितने स्टेशन तक किस टाइम से किस टाइम तक चलेंगे।
So if you guys like this video, then don't forget to hit like, share, comment and do subscribe to my channel as well. And मैं जल्दी कोशिश करूँ कि मैं ऋषिकेश रेलवे स्टेशन पर जाकर उसका ब्लॉग बनाने की कोशिश करूँ. Thank you very much.